simplify sin inverse sin x plus cos x upon root 2 आपको इसको simplify करना है तो कैसे करेंगे देखो आप इसको सबसे पहले अलग लग करो इसको इसके नीचे ये बनेगा sin x by root 2 प्लस अब इसको इसके नीचे ये बनेगा cos x by root 2 bracket के अंदर दिख रहा है ना इसको ये बनाना चाहते है sin a cos b plus sin b cos है ये बनता है sin a plus b के बराबर तो आप इसको ये बनाओ तो ये बनेगा sin inverse इसको ऐसा लिखो sin x into 1 by root 2 plus cos x into 1 by root 2 ऐसा लिख सकते है sin inverse sin x देखो ध्यान से यहां में चाहिए sin a cos b तो इसको cos बनाना है ये cos कब होता है 1 by root 2 cos 45 पे होता है तो इसको लिखो cos pi upon 4 फिर cos x अब हमें चाहिए cos a sin b मतलब इसको sin बनाना है तो 1 by root 2 ये भी sin 45 पे होता है तो sin 5 by 4 पे भी 1 by root 2 होता है तो ये बन गया sin 5 by 4 देखो ये बन चुका है sin a cos b cos a sin b ये उदा sin a plus b के बराओ अब इसको लें a plus b sin inverse sin x plus 5 by 4 तो इसका अंसर हो जाएगा x plus 5 by 4 ये हमारा अंसर हो गया करो कर्फे बना है तो ये जाएगा कर्ण़ में इसकी जाल कि इसकारह बना है झाल झाल